Bismillahirrahmanirrahim. Physics in lecture series of class 10th chapter number 2 sound. Today's topic is ultrasound sonar technology. We are discussing about what is ultrasound, the uses of ultrasound and sonar technology. In the previous videos we studied chapter number 2 sound, different topics like reflection of sound or echo, noise pollution, audible frequency range of the sound. Today we are studying about ultrasound and sonar technology. If you don't see our previous videos of chapter number 2, please check out the playlist of chapter number 2 sound in our YouTube channel. I also put the link of these videos in card and also in description. Go and watch first these videos. Like, share and subscribe our YouTube channel. Let's start today's lecture. Today's lecture about the ultrasound and their uses. First of all, we define the ultrasound. What is ultrasound and ultrasonics? Sound of frequency higher than 20,000 Hz which are inaudible to normal human ear are called ultrasound or ultrasonics. You know about that the frequency range which are hearable by the human ear is 20 Hz to 20 kHz. If the frequency range is exceeded from the limit 20 Hz, इट इज़ इनऑडिएबल फॉर नॉर्मल ह्यूमन बीइंग. तो आपको पता होना चाहिए कि जैसे ही फ्रीक्वेंसी रेंज 20 से 20 किलो हर्ट्ज़ तक रहती है तो इंसान जो है वो इसे सुन सकता है, लेकिन जैसे ही ये इस लिमिट को एक्सीड करती है तो ऐसी फ्रीक्वेंसी इंसानी कान के लिए मुज़र है और दूसरे नंबर पर ये इंसान सुन नहीं पाता. तो इसे हम अल्ट्रासाउंड कहते हैं. अल्ट्रासाउंड वेव्स कैरी मोर एनर्जी एंड हायर फ्रीक्वेंसी दैन ऑडिएबल साउंड वेव्स. जो नॉर्मल साउंड वेव्स हैं उनकी एनर्जी अल्ट्रासाउंड की बनिस्बत काफ़ी कम होती है, जबकि अल्ट्रासाउंड काफ़ी एनर्जी, यानी आप पढ़ चुके हैं कि हमारे पास वेव्स क्या करती हैं, कैरी करती हैं एनर्जी को फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. तो देयरफॉर अकॉर्डिंग टू द वेव इक्वेशन V इज इक्वल एफ लैम्डा. तो जैसे ही हमारे पास वेव लेंथ ऑफ अल्ट्रासोनिक्स इज़ वेरी स्मॉल, तो जब इसकी वेव लेंथ स्मॉल होगी तो हमारे पास इसकी फ्रीक्वेंसी रेंज ज़्यादा होगी और हमारे पास इसकी स्पीड भी ज़्यादा होगी. ठीक है, तो ये बहुत ही यूज़फुल चीज़ है हमारे पास किसी भी स्मॉल ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करने के लिए कि आया इसमें कोई फॉल्ट है कि नहीं है. अल्ट्रासोनिक आर यूटिलाइज्ड इन मेडिकल एंड टेक्निकल फील्ड. हम इसे आम तौर पर जो है बहुत बड़ी फैक्ट्रीज़ और मेडिकल के शोबा में इस्तेमाल करते हैं. मेडिकल के शोबा में आप अल्ट्रासोनोग्राफी से वाकिफ़ होंगे, जिसे हम आम ज़बान में अल्ट्रासाउंड कहते हैं. ठीक है, इन मेडिकल फील्ड अल्ट्रासाउंड वेव्स आर यूज टू डायग्नोज एंड ट्रीट डिफरेंट एलिमेंट्स. ठीक है, हम इसको मेडिकल फील्ड में डिफरेंट तरह के कामों को सरंजाम देने के लिए इस्तेमाल करते हैं इन ऑपरेशंस एंड डायग्नोसिस ऑफ डिजीज़. ठीक है, अल्ट्रासाउनिक वेव्स जो हैं हमारे पास जब ह्यूमन बॉडी में इंटर होती हैं ट्रांसमीटर के थ्रू, एक ट्रांसमीटर के थ्रू जब हम इसे ह्यूमन बॉडी में इंटर करते हैं तो ये वेव्स डिफरेंट तरह के ऑर्गन से रिफ्लेक्ट बैक होती हैं और हमें उसकी इमेज जो है वो देती हैं. ठीक है, द रिफ्लेक्टेड वेव्स एज देन एम्पलीफाई टू फॉर्म एन इमेज ऑफ इंटरनल ऑर्गन्स. तो हम इन्हें क्या करते हैं, एम्पलीफाई करते हैं सिग्नल को, ताकि हम बहुत ही क्लियर इमेज जो है वो इसे हासिल कर सकें. ठीक है, सच एन इमेज हेल्प्स टू डिटेक्टिंग द डिफेक्ट्स इन द ऑर्गन. तो ये हमें जो है मदद देते हैं कि हमारे जिस्म में क्या फॉल्ट है, क्या मतलब कौन सी डिज़ीज़ है, इसके बारे में हम अल्ट्रासोनोग्राफी के साथ क्या है पता लगा सकते हैं. पावरफुल अल्ट्रासाउंड इज़ नाउ बीइंग यूज्ड टू रिमूव द ब्लड क्लॉट्स फॉर्म्ड इन द आर्टरीज़. जो हमारे पास हार्ट पेशेंट्स हैं उनकी आर्टरीज़ ब्लॉकेज जो हो जाती है क्लॉट्स की वजह से, उसको हम रिमूव करने के लिए क्या करते हैं, अल्ट्रासोनोग्राफी को इस्तेमाल करते हैं. अल्ट्रासाउंड कैन आल्सो यूज टू गेट द पिक्चर्स ऑफ थायराइड ग्लैंड फॉर डायग्नोसिस पर्पस. आपके गले में जो है 2 थायराइड्स होते हैं. ठीक है, जो डिफरेंट तरह के जर्म्स को मारने के लिए इस्तेमाल होते हैं. ठीक है, तो किसी वजह से जब ये इनके अंदर जो है फंक्शनैलिटी जो है वो मुतासर होती है तो उसको डायग्नोज करने के लिए हम क्या करते हैं, अल्ट्रासाउंड्स को इस्तेमाल करते हैं. अल्ट्रासाउंड इज़ आल्सो यूज टू लोकेट अंडर वाटर डेप्थ्स और इट यूज टू लोकेटिंग ऑब्जेक्ट्स लाइंग डीप इन द ओशन फ्लोर. तो हम समुंदर में डिफरेंट चीज़ों को तलाश करने के लिए, देखने के लिए कि आया समुंदर की डेप्थ क्या है, हम अल्ट्रासोनोग्राफी को इस्तेमाल करते हैं और इसे कहते हैं सोनार, यानी साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग. ठीक है, तो साउंड वेव्स आर सेंड फ्रॉम द ट्रांसमीटर. हम एक ट्रांसमीटर के थ्रू साउंड को क्या करते हैं, सेंड करते हैं.
जैसा कि आप सामने देख सकते हैं कि एक बोट जो है वो वाटर वेव्स के ऊपर क्या कर रही है, फ्लोट कर रही है, और वो ऊपर से हमारे पास क्या करती है, ट्रांसमिट करती है कुछ रेस को जो नीचे जाती हैं और हमारे पास डेप्थ ऑफ द ओशन के साथ जाके टकराती हैं और रिफ्लेक्ट बैक होती हैं। यहाँ पर हमारे पास क्या डिटेक्टर लगा हुआ है जो इस आने वाले सिग्नल को क्या करता है, एम्पलीफाई करता है। ठीक है, तो इस तरह हम जो है वो पता लगा सकते हैं। द टाइम लैप्स इज़ कैलकुलेटेड, हम टाइम लैप्स करते हैं कितने देर में बॉडी वो जो सिग्नल है वो ट्रांसमिट हुआ है और कितनी देर में हमारे पास डिटेक्ट हुआ है। ठीक है, तो इस तरह हम एस्टीमेट लगाते हैं कि ये ऑब्जेक्ट समुद्र में कहाँ पर मौजूद है और आया समुद्र की डेप्थ क्या है। इसके अलावा सोनार रेंजिंग इज़ आल्सो यूज टू सी द शेप एंड द साइज़ ऑफ ऑब्जेक्ट, तो हम देख सकते हैं इससे कि आया शेप जो उस ऑब्जेक्ट की है वो बड़ी है, आया डेप्थ ज़्यादा है, क्या जो होल है उसकी डेप्थ क्या है, उसका साइज़ क्या है, इसके लिए हम भी ये इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा जम्स को मारने के लिए हम हाई इंटेंसिटी अल्ट्रासोनिक वेव्स को जो है वो इस्तेमाल करते हैं ताकि जम्स और बैक्टीरिया को ख़त्म किया जा सके। ठीक है, तो ये एक छोटा सा टॉपिक था जो इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक था। अगर आपने अभी तक चैनल की इस चैप्टर की तमाम वीडियोस जो हैं वो नहीं देखी तो आप चैनल की प्लेलिस्ट चैप्टर नंबर 2 साउंड वेव्स में जाएं और इसमें आपको 4 से 5 वीडियोस जो हैं, आज जो है हमारे पास 5th वीडियो 5th लेक्चर है, इससे पहले 4 वीडियोस जो हैं वो मैं बना चुका हूँ साउंड के ऊपर। आप जाइए उन्हें वॉच कीजिएगा, अपना फीडबैक हमें लाजमी दीजिएगा। ठीक है, अगर आपको कोई क्वेश्चन है इससे रिलेटेड तो हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा ताकि मैं आपको बर वक्त जो है इस चीज़ का जवाब दे सकूँ। ठीक है, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ लगे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, साथ लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस जो हैं वो आपके नोटिफिकेशन बार में अगर आपको मिलती रहें। अगर आप प्रेस नहीं करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगा, तो आपका लेक्चर मिस हो जाएगा। इसलिए लाजमी बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ जो हैं वो आप तक पहुँच सकें। इसके अलावा जो है हमारे चैनल के ऊपर आप जो है मैंने लिंक भी शेयर किया था, आप फिज़िक्स इन 786.blogspot.com पर जाकर नोट्स और बुक्स को जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमें फेसबुक पर फिज़िक्स इन पेज को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें। डिफरेंट तरह की पोस्ट जो हैं इंफॉर्मेटिव डिफरेंट सब्जेक्ट्स के रिलेटेड जिसमें मैथ और हमारे पास फिज़िक्स है हमें शेयर करता रहता हूँ, तो आप लाजमी वॉच कीजिएगा। थैंक यू।